Hey guys, so I'm making this video at this channel after so long, and just because of one clarification that I would like to clarify. मैंने एक वीडियो बनाई थी सकौती टांडा के ऊपर कि 6 ट्रेनों का जो स्टॉपेज हुआ है तो वो नहीं होना चाहिए। अब फर्स्टली मैं अपोलोजाइज करता हूँ कि मैंने अगर खटारा स्टेशन बोल दिया उसको, देन आई वुड लाइक टू से सॉरी टू एवरीवन व्होज बिलोंग्स टू द पर्टिकुलर स्टेशन। और अगर किसी थोड़ा फील बैड हुआ है देन आई एम सॉरी टू दैट ऑल्सो। एंड मेरा पहली बात मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि उस वीडियो से जो मेरा मतलब था, मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा था कि वहाँ पर तीर्थ स्थल है, क्योंकि मैं खुद एक हिंदू हूँ, प्रॉपर हिंदू हूँ और मैं सभी धर्मों में मानता हूँ, एक प्रॉपर हिंदू हूँ। पहले मैं बताना चाहूँगा, तो मैंने यहाँ पे किसी भी धार्मिक उसका नाम नहीं लिया है कि मैं किसी को धार्मिक तरीके से आहत करने की मेरी कोई मंशा थी, क्योंकि मैं एक रियल फैन हूँ, मैं एक रियल वीडियोस बनाता हूँ। तो इसलिए मैंने उसको बोला कि जो स्टॉपेज था वो नहीं बनता था देने का, कि क्योंकि अच्छा अगर आप लोगों को अगर पता है कि जो राजधानी है, राजधानी में दुरंतो ट्रेन है, वो बहुत ही कम, एक सिर्फ एक राजधानी मथुरा स्टेशन पर रुकती है, बाकी कोई भी राजधानी दुरंतो मथुरा स्टेशन पर नहीं रुकती है। इवन कोई कोई राजधानी आगरा कैंट स्टेशन पर भी रेयरली रुकती है। अभी बहुत सारे स्टॉप हुआ है डिमांड के चलते। सिकंदराबाद राजधानी ओनली राजधानी जो आगरा और ग्वालियर पर नहीं रुकती है। और भी बहुत सारी ट्रेन, मुंबई राजधानी नहीं रुकती है, दुरंतो भी नहीं, दुरंतो है चेन्नई सिकंदराबाद दुरंतो नहीं रुकती है। आगरा कैंट स्टेशन पर मथुरा भी नहीं रुकती है। तो क्योंकि मथुरा आपको पता है, जो मथुरा कितना बड़ा तीर्थ स्थल है, श्री कृष्ण की जन्मभूमि, पूरी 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 एक उनकी जीवन, जो एक तरह से जीवन यात्रा है, वो पूरी तरह से वहाँ पर आपको देखने को मिलती है। तो देश विदेश से लोग घूमने आते हैं, तो सबसे बड़ा एक जन्म स्थल है। बट वहाँ पर भी स्टॉपेज नहीं दिया गया है ना, क्योंकि ट्रेनों की स्पीड भी बहुत मैटर करती है और हर एक ट्रेन का अपना अपना पर्टिकुलर है। अगर हर ट्रेन का स्टॉपेज हर स्टेशन पर देने लगे तो सुपर फास्ट, एक्सप्रेस, मेल, पैसेंजर, ईएमयू, लोकल और वीआईपी ट्रेन में फर्क क्या रह जाएगा हर स्टेशन पर स्टॉप देने लगे। तो सेम उसी पर्पज से मैंने कहा था कि अगर आप एक्सप्रेस बनाना चाह रहे हैं ट्रेनों को, तो हर एक स्टेशन पर अगर आप स्टॉपेज दे देंगे तो फिर क्या फ़ायदा। क्योंकि अगर आज सकौती स्टेशन पर हुआ है, कल खतौली, क्योंकि खतौली वाले बहुत पहले से डिमांड है स्टेशन पे कि हमें उत्कल, जलंधर एक्सप्रेस, जन शताब्दी सुपर फास्ट ट्रेन जो दोपहर की हैं, और गोल्डन टेम्पल का स्टॉप चाहिए खतौली पे। बहुत प्रॉब्लम होती है जाने में, ना जाने में। और फिर तो कल ऐसे करके मेरठ कैंट पे बहुत सारी सुपर फास्ट और एक्सप्रेस ट्रेन, जन शताब्दी शताब्दी का स्टॉप, तो कल को फिर वो भी डिमांड करेंगे। ऐसे करके मोदीनगर, मुरादनगर, न्यू गाजियाबाद वाली डिमांड की हमें वर्किंग के लिए चाहिए, हमें प्रॉब्लम होती है, हमें नहीं आया जाता और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो अगर हर ट्रेन का स्टॉप हर स्टेशन पर देने लगेंगे, मेल एक्सप्रेस सुपरफास्ट का स्टॉप देने लगेंगे हर स्टेशन पर, तो उसका मतलब क्या रह जाएगा। अब मुजफ्फरनगर से 3 ट्रेनें नहीं निकलती हैं इस टाइम पे, रुकती हैं। वलसाड़ हरिद्वार, जो मुंबई एसी हरिद्वार है, उसका स्टॉप, और अभी जो इंदौर चंडीगढ़ एक्सप्रेस है उसका भी स्टॉप नहीं है, जबकि इसकी अच्छी खासी पैसे मिल जाती है, उसको पैसेंजर मिल जाते, बट नहीं दिया है। ठीक है, रेलवे नहीं दिया है तो नहीं दिया है स्टॉपेज मुजफ्फरनगर पे। अब हर ट्रेन का स्टॉपेज अगर देने लगे स्टेशन पे तो क्या फ़ायदा रहेगा उसको। एक नॉन स्टॉप ट्रेन क्यों बोलते हैं, क्योंकि स्टेशन पे स्टॉप नहीं होता है। अब कोची वाली जो देहरादून है, उसका स्टॉप अगर आप देखें तो वडोदरा सीधा कोटा है। बीच में अगर वो ट्रेन ओवरटेक या किसी और चीज़ के लिए रुकती है वो अलग बात है, पर उसका स्टॉप नहीं दिया गया है बीच में किसी भी स्टेशन पे। वडोदरा सीधा वो कोटा रुकती है जब वो पहले चलती थी, और आगे अगर चलेगी तो ऐसे ये सब ट्रेनें हैं। सेम मुजफ्फरनगर से निकलने वाली चेन्नई एक्सप्रेस है, जो निजामुद्दीन से फैजाबाद रुकती है, बट वो मथुरा नहीं रुकती है, आगरा रुकती है सीधा जाके। और सेम कोची वैली का, जो कोटा से सीधा निजामुद्दीन रुकती है, ना ही मथुरा रुकती है, ना ही सवाई माधोपुर, गंगापुर सिटी या फरीदाबाद, सीधा निजामुद्दीन रुकती है वो। तो अगर मेरा मतलब सिर्फ ये था कि हर ट्रेन का स्टेशन पे, हर स्टेशन पे स्टॉप देने लगे तो ऐसे ट्रेनों की स्पीड पर भी कितना फ़र्क पड़ेगा। और फिर फर्क कुछ नहीं रह जाए कि पैसेंजर और एक्सप्रेस ट्रेनों में, या फिर सुपरफास्ट ट्रेनों में, या फिर वीआईपी ट्रेनों में, तो ऐसे कुछ फ़र्क नहीं रह जाएगा। मेरा मतलब सिर्फ मोटिव ये था मेरा। ना ही मैंने किसी की धार्मिक भावनाओं को, ना ही मैंने किसी की जो फीलिंग है वो उनको हर्ट किया है, नहीं कुछ मेरा ऐसा मोटिव था। जस्ट बिकॉज आई एम रियल फैन, तो जस्ट कंसर्न था कि ऐसा हुआ नहीं होना चाहिए। तो ठीक है, अगर हो गया तो हो गया, अब इसमें क्या कर सकते, क्योंकि रेलवे मैं तो चला नहीं रहा हूँ, मैं तो सिर्फ एक अपना ओपिनियन दे रहा हूँ जस्ट। अब सबका अपना अपना पर्सपेक्टिव है। अब किसी ने मेरे को कमेंट में ये लिखा है, यार बताओ कितना सिली सा कमेंट है, कि यहाँ पे मेरे मामा रहते हैं तो उनको प्रॉब्लम होती है आने जाने में, उसमें अब धक्के खा के जाने पड़ते हैं। तो ये कुछ कमेंट मुझे नहीं जचा, मैं फ्रेंकली इसको बोलना चाहूँगा। बाकी ठीक है, अच्छा है, अगर तीर्थ स्थल है वहाँ पे, ठीक है, दे दिया, अब क्या कर सकते हैं इसमें। तो मैं बस यहाँ पे एक क्लैरिफाई करने के लिए इस वीडियो को बना रहा हूँ सिर्फ, दैट इज़ द ओनली पर्पज़ ऑफ माई। तो 3 चीज़ें मैं यहाँ पे क्लैरिफाई कर दूँ।
ना ही मैंने किसी की धार्मिक भावनाओं को आहत किया है, ना ही मैंने किसी धार्मिक स्थल या किसी रिलीजन का इसमें नाम लिया है। और ये जो वीडियो बनाएगा मेरे पर्पस है जस्ट बिकॉज ऑफ मैं रेल फैन हूँ, तो मैंने सिर्फ इसमें रेलवे से रिलेटेड ही सब कुछ बताया कि होना चाहिए था नहीं होना चाहिए था। और अगर किसी को मैं जो खटारा स्टेशन बोला है, सो सॉरी फॉर दैट ऑल्सो, आई एम रिपीटिंग अगेन, आई एम सॉरी फॉर दैट ऑल्सो। सो येस, दिस इज द small clarification from my side to those who are saying that I don't know about the importance of that particular station of for trains and etc. So yes, thank you very much for watching and sorry again. Bye.